आज हम बनाने जा रहे हैं हरमन कार्डन का एम्पलीफायर, जिसका मॉडल नंबर आप देख सकते हैं AVR7070। ये पीस लगभग डेड के जैसा है और इसकी जो कंडीशन है वो HDMI कॉम DSP IC की बिल्कुल भी ठीक नहीं है। मैं आपको दिखा सकता हूँ, बहुत काफ़ी जगहों पे रस्ट पकड़ा हुआ है, कुछ कुछ जगहों पे रस्ट के साथ साथ उसके पार्ट्स तक मिसिंग है, उखड़ गए हैं। चलिए देखते हैं। इसको सबसे पहले क्लीन करेंगे, जो मिसिंग पार्ट्स है उसको ठीक करेंगे और जो अपने कैपेसिटर हैं इलेक्ट्रोलाइटिक कंडेंसर, उसकी ये जैसे कि आप देख सकते हैं ये वाला, ये दो काले पड़ चुके हैं। ये भी पहले इसको क्लीन करते हैं, क्लीन करने के बाद फिर देखते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं, जितना संभव हो सका उतना हमने इसको क्लीन किया है। और अब जो है हम इसमें जो मिसिंग पार्ट्स हैं उस पे हम ध्यान देंगे और वहाँ पे जो एग्जैक्ट वैल्यू होना चाहिए उसको हम लगाएंगे। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं R383 382 मिसिंग है। यहाँ पर जो 3 रेजिस्टेंस है मिसिंग है और अपना ये सेक्शन में एक मिसिंग है। और इसके अलावा जितने भी इसके छोटे छोटे रेजिस्टेंस है उसको भी चेक करेंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं, ये रेजिस्टेंस 382 383 इसको हमने नया फिट कर दिया है और इसकी जो वैल्यू है वो आप देख सकते हैं 383 382 47 ओम्स का रेजिस्टेंस है ये। अब जो है हम आगे बढ़ेंगे। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, मैंने इसके दोनों रेजिस्टेंस भी चेंज कर दिए हैं और अब जो है हम कैपेसिटर जैसे कि ये है, उसके बाद ये है, जो कैपेसिटर चेक करेंगे उसके बाद इसे चेंज भी करेंगे। जिसमें ज़्यादा कालापन है, रस्ट है, जैसा कि आप देख सकते हैं, मैंने इसमें सिर्फ 2 कैपेसिटर चेंज किए हैं, एक ये और दूसरा ये। अब जो है हम फिट करेंगे, फिट करने के बाद वोल्टेज वाइज चेक करेंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं, अपना जो ये हरमन कार्डन AVR70 डेड पीस था वो ऑन हो चुका है और अभी जो है इसमें नो साउंड है। नो साउंड के लिए हमें ये जो आईसी है, इस आईसी को हम इस आईसी के आसपास के जितने भी रेजिस्टेंस है इसको हम चेक करेंगे। 99% आईसी रेजिस्टेंस ख़राब होते हैं इसके। चलिए इसको हम चेक करते हैं, जो भी ख़राब रहेगा उसे चेंज भी करेंगे। साथ ही साथ इसके फ्रंट के स्विचेस कुछ उल्टे पुल्टे काम कर रहे हैं, सही काम नहीं कर रहे हैं, तो उसको भी हम देखेंगे। जैसे कि ये
इस साइड पे जितने भी रेजिस्टेंस थे हमने निकाल दिए हैं। सिर्फ एक रेजिस्टेंस जो था वो सही था, बाकी जितने भी थे वो अलग वैल्यू दिखा रहे थे। नॉर्मली 33 ओम्स दिखाना चाहिए। ये जो एक रेजिस्टेंस है R321, ये एक रेजिस्टेंस 100 ओम्स का है, बाकी जितने भी हैं सभी 33 ओम्स हैं। तो यहाँ से जो आप देख रहे हो 1 2 3 4, ये 4 नंबर का जो रेजिस्टेंस था ये सही था। फिर भी जब मैं इतना बदली कर रहा हूँ तो मैंने सोचा कि सभी बदली कर दूँ। मैंने सभी निकाल दिए हैं। अभी हम इसमें नया फिट करेंगे, प्लस इन सभी हिस्सों को भी हम चेक करेंगे। इसको हमने चेंज कर दिया है और जितने भी थे सभी चेंज कर दिए। टोटल 7 रेजिस्टेंस थे यहाँ पे। अब हम आते हैं इस तरफ। यहाँ पे ये जो आप देख रहे हो, ये दो अपना मेन लेफ़्ट राइट चैनल का इनपुट है R229 R230। अभी ये रेजिस्टेंस भी अलग दिखा रहा है, मैं आपको दिखाता हूँ कैसे। अभी आप मीटर पे देखें 158 ओम्स, और ये दूसरा वाला कुछ दिखाई नहीं रहा है, ओपन है। मीटर पे आप देख सकते हैं आया 980। और ऐसे ही हम जो है यहाँ के जितने भी रेजिस्टेंस है उसको भी चेक करेंगे, क्या ये भी हाई वैल्यू हो गया है। क्योंकि डायग्राम के हिसाब से हम इसको अगर समझेंगे तो ये है अपना वो रेजिस्टेंस R229 R230 100 ओम्स का है, और वहीं पे ये लाइन से लगे हुए हैं सभी 100 ओम्स का रेजिस्टेंस है। तो इसको हम चेक करेंगे कि क्या ये हमारा रेजिस्टेंस ख़राब तो नहीं है। ख़राब से मतलब है कि हाई वैल्यू तो नहीं हो गया है। चलिए ठीक है, देखते हैं अभी। इसके बाल ज्यादा लंबे थे बताओ। लेस्ली लुइस के थे ना आपको पलक नहीं हरियाणा की छोटी लगती है। आयु मैड यार वो और लंबे लेस्ली लुइस के बाल भी नहीं, दोनों कह रही कांग्रेचुलेशन आपको लेजू का कॉन्सर्ट देखने वाली है डब्ल्यू स्क्वायर में फीनिक्स मार्केट सिटी 7 बजे से, और जिनको टिकट नहीं बुक करो। कैसा लग रहा है मुझे जीतने के बाद? बहुत अच्छा लग रहा है। ये वर्किंग गुड हो गया है, आवाज़ आ गई है इसमें। दिक्कत अभी सिर्फ ये है कि इसका सराउंड लेफ़्ट राइट वर्किंग गुड, सेंटर वर्किंग गुड, फ्रंट लेफ़्ट राइट चैनल में डिस्टर्बिंग साउंड है। सबसे पहले हम डिस्टर्बिंग साउंड क्यों है उसको भी ठीक करेंगे। ठीक करने के बाद हमने अभी तक इसमें क्या क्या काम किया है, जो नो साउंड में था वो अभी ठीक है। सबसे पहले हम इसके डिस्टर्बिंग साउंड क्यों है। 9 बजे कल भी आज भी पर जोया और धोखा किस्सा यूं है। आप भी सुन सकते हैं फ्रंट लेफ़्ट राइट में थोड़ा क्रैकलिंग टाइप की साउंड, क्लियर नहीं है, स्पष्ट नहीं है। पहले हम उसको देखेंगे, फिर आगे हम बात करेंगे। And newly constructed Atal Setu, RERA registered. अरे थैंक्स विश्वास भाई, ऑल थैंक्स टू कैनरा बैंक होम लोन। कैनरा बैंक होम लोन, हाँ हाँ। कंसेशन इन प्रोसेसिंग चार्जेस। जैसा कि आपने अभी अभी देखा, जब भी इसको डॉल्बी प्रोलॉजिक करते हैं तो क्रैकलिंग साउंड आती है। 5 चैनल स्टूडियो मोड पे रखते हैं तो क्लियर आवाज़ आती है। चलिए इसका सलूशन पहले ढूंढते हैं, उसके बाद हम आगे समझाएंगे आपको।
नहीं रहे, लेकिन अल्कारेज खेल रहे हैं जो जिस पे तेरी नजर है। हेलो मेजर जो उनको चुनौती, 4-5 नए रिकॉर्ड बना सकते हैं। पहली बात तो ये कि जैसा कि आपने देखा, पहले इसमें डिस्टर्बिंग साउंड थी, अब वो नहीं है, सॉल्व हो चुकी है। सॉल्व होने की बात क्या है वो मैं आपको दिखाना चाहूँगा। सबसे पहले मैंने अभी अभी एक रेजिस्टेंस बदली किया है और उस रेजिस्टेंस का जो है मैंने फ्लक्स गम को मैंने साफ़ नहीं किया है। ये जो है ना, आप देख सकते हैं, ये 1 2 3 4 5 पाँचवा नंबर 1 2 3 4 5 R253 ये ख़राब था। मैंने यहाँ के सभी रेजिस्टेंस चेक किए थे, बदली किए थे, लेकिन ये एक छूट गया। अभी अभी मैंने चेक किया, उसको ख़राब निकला। तो ये अपना फ्रंट लेफ़्ट राइट में जो डिस्टर्बिंग साउंड का इशू था वो सॉल्व हुआ है। अब हम बात करेंगे अब तक हमने इसमें क्या किया है। इतने सारे प्रॉब्लम इसमें निकल कर आए हैं जिसको हमने सॉल्व किया है। चलिए उसकी हम बात करेंगे। पहले हम आप देख सकते हो इसके आसपास के जितने भी रेजिस्टेंस थे हमने चेंज किया है। सिस्टम कंट्रोल आईसी पे आते हैं। ये सिस्टम कंट्रोल आईसी है। सिस्टम कंट्रोल आईसी के आसपास भी हमने काफ़ी रेजिस्टेंस चेंज किए हैं। कौन से चेंज किए हैं वो आप उसकी चमक देखकर पहचान सकते हैं लाइन से। साथ ही इसके ऊपर हम आ जाएं तो यहाँ पे भी आप देख सकते हैं, उसकी चमक देखकर आप पहचान सकते हैं कि मैंने कौन सा रेजिस्टेंस चेंज किया है। अब हम आते हैं इस सेक्शन में। यहाँ पे भी काफ़ी रेजिस्टेंस ख़राब थे, जो है अपना ये आईसी नंबर 115, ऊपर वाला है 105, नीचे वाला है 115। इसमें भी अधिकांशतः रेजिस्टेंस ख़राब थे जिसको हमने चेंज किया है। अब हम आते हैं डीएसपी आईसी की तरफ। तो डीएसपी आईसी में भी काफ़ी दिक्कतें थी। आप देख सकते हो कितने सारे रेजिस्टेंस हमने चेंज किए हैं। इस सेक्शन में भी आप देख सकते हो रेजिस्टेंस हमने चेंज किए हैं। नो साउंड इशू विदाउट। इस बोर्ड को जब भी आप रिपेयर करें तो इस बोर्ड को निकाल लें। ज़रूरी नहीं है कोई सप्लाई देखने की। आँखों से आपको क्या दिख रहा है उस पर फोकस करें, उस पर ध्यान दें, और जो पार्ट्स डाउटफुल लगे उसको चेंज करें। अब हम बात करेंगे यहाँ पे इस सेक्शन में भी हमने रेजिस्टेंस चेंज किए हैं। आप देख सकते हो सभी चेंज किए हैं इस सेक्शन में, जितने भी हैं इस तरफ, और यहाँ के भी। अभी हम इसको फिट करेंगे। ये सक्सेसफुली ऑन हो चुका है, रेडी फॉर डिलीवरी है। इसके फ्रंट पैनल को हमने खोल रखा है। इसके स्विचेस कुछ मेल फंक्शनिंग हो रहे थे, इसको हम चेंज करेंगे। इसके फ्रंट पैनल को हमने फिट कर दिया है। स्विचेस मेल फंक्शनिंग हो रहे थे, उल्टे पुल्टे काम कर रहे थे। अब ये पीस परफेक्ट वर्किंग है। और लास्ट टू लास्ट मैंने जो काम किया है, जिन हमारे मित्र का है उन्होंने कहा था कि इसमें वो यूएसबी से सुनते हैं, यूज करते हैं। तो यूएसबी का जो ये कॉइल आप देख रहे हो ये ख़राब था।
ये सेक्शन में, तो उसको हमने जम्पर मार दिया है। वैसे कॉइल मिलते नहीं है। चलिए अभी हम इसको फिट करेंगे। पूरी तरीके से फिट कर दिया है हमने। जिन हमारे प्रिय मित्र का है उन तक जाने के लिए ये तैयार है।